अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आज की हमारी रेसिपी है हर्बल टी के बारे में। क्योंकि सर्दियों की आमद है, इसलिए ये आप सर्दियों में जैसे ही वेदर चेंज हो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें जाएंगे 1 कप ऑफ वाटर, 1 कप जाएगा पानी का, इसके अंदर हम बनाएंगे। और इसमें जाएगा 1 टेबल स्पून ग्रीन टी। ग्रीन टी का अगर आपके पास पैक है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपके पास पैक नहीं है तो आप उसको जो प्योर ग्रीन टी होती है ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। उस 1 टेबल स्पून ग्रीन टी, 1 टेबल स्पून पुदीना और 2 जाएंगी छोटी इलायची। 3 चीज़ें इसके जाएंगी और ये हम बनाएंगे 1 कप में। फर्स्ट स्टेप हमारा ये है कि हमने ले लिया है एक पैन, इसके अंदर हमने डाल दिया है 1 कप ऑफ वाटर, 1 कप हमने डाल लिया पानी का। इसको हम बॉईल करेंगे। जब इसको अच्छी तरीके से बॉईल आएगा दैन फिर हम इसके अंदर ग्रीन टी 1 टेबल स्पून और साथ में 1 टेबल स्पून पुदीना और 2 छोटी इलायची हम इसके अंदर डालेंगे। मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ स्टेप बाय स्टेप। ये आप देख सकते हैं, हमारा फर्स्ट स्टेप ये है कि हमने पानी को अच्छी तरीके से बॉईल करना है। ये देखें बबल्स आने शुरू हो गए हैं। अब हम इसको मज़ीद 2 से 3 मिनट के लिए पकाएंगे। दैन फिर इसके अंदर हम फिर इसको अच्छी तरीके से कर देंगे कवर। इसको मज़ीद 2 से 3 मिनट के लिए पकाएंगे। दैन फिर इसके अंदर जब अच्छी तरीके से ये पक जाएगा दैन फिर मैं आपको बताती हूँ इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें यूज़ होंगी। गाइस ये आप देख सकते हैं, जिस तरह ये आपको अच्छी तरीके से बॉयल आना शुरू हो जाए, ये आप देख सकते हैं। दैन अब हम इसके अंदर चीज़ों को ऐड करेंगे। 1 कप वाटर में जब इस तरह पानी अच्छे तरीके से पक जाए दैन फिर हम इसके अंदर चीज़ों को ऐड करेंगे। मैं आपको अब 1 बाय 1 ऐड करके दिखाती हूँ। इसके अंदर मैंने ऐड किए हैं 1 टेबल स्पून ग्रीन टी, 2 सब्ज़ इलायची और 1 टेबल स्पून पुदीना। ये देखें तीनों चीज़ों के इसके अंदर ऐड कर दिया है। अब हम इसको 5 से 7 मिनट के लिए हम पकने देंगे, जब तक ये अपना कलर इसका अच्छी तरीके से कलर ना आ जाए तो उस वक्त तक हम इसको पकने देंगे 5 से 7 मिनट के लिए। तब हम इसको अच्छी तरीके से कर देंगे कवर। और मैं आपको ये साथ बताती चलूँ कि इसके अंदर दूध का इस्तेमाल नहीं करेंगे। बेसिकली ये कहवा बनेगा, और ये आपने अक्सर सब्ज़ कहवा बाज़ार से पिया होगा और उसमें ये तीनों चीज़ें यूज़ होती हैं। तो मैंने सोचा कि अब वेदर भी चेंज हो रहा है, ये हमारी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है सर्दियों में पीना, और वेदर चेंज जब हो रहा हो तो ये मस्ट पिएं। और इसमें दूध नहीं जाएगा, और अगर आप टेस्ट के मुताबिक अगर डालना चाहें तो आप चीनी इसके अंदर ही डाल सकते हैं। तो ये देखें आप, इस तरह अच्छी तरीके से इसका कलर आ गया है और ये पक रहा है। इसको मज़ीद हम 2 मिनट और पकाएंगे। दैन फिर मैं आपको डाल कर दिखाती हूँ कप में इसकी फ़ाइनल लुक। ये आप देख सकते हैं हर्बल टी की फ़ाइनल लुक। ये आप देख सकते हैं, ये देखें मैंने फुल कप पानी लिया था, पक पक कर जब आप कितना रह जाए हाफ कप, दैन तब आप इसको नीचे उतार कर छान कर फिर इसको इस्तेमाल करें। ये आप देख सकते हैं इस तरह का इसका कलर आएगा। ये देखें, इसको गर्मा गर्म पिएं। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाजमी ट्राई कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड कमेंट कीजिएगा, और मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा।